नाम है स्नीजिंग चैलेंज। तो बहुत ही मजा आने वाला है इस वीडियो में, बहुत ही मजेदार होने वाला है और फनी होने वाला है। तो प्लीज वीडियो को एंड तक देखें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो बताइए आप लोगों को क्या करना है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे, कमेंट करके जरूर बताएं मेरा वीडियो कैसा लगा और बेल आइकन की घंटी को साथ ही साथ प्रेस कर दे ताकि नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले। तो चलिए बिना ज्यादा बात किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस वीडियो को हम लोग डिफरेंट तरीके से करेंगे। तो कभी रुमाल से, कभी ईयरबड से और लास्ट में हम लोग करेंगे रेड चिली पाउडर से। तो प्लीज वीडियो को एंड तक देखें तभी मजा आएगा। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो पहले हम लोग कर रहे हैं ईयरबड से। तो टाइम शुरू होता है अब 1 2 3। काउंट करिएगा कि किसने ज्यादा बार छींक मारी वही इस चैलेंज का विजेता होगा। तो मैंने 3 बार छींक मार चुकी हूँ मैं। मेरे को नहीं आ रही, मेरी नोज काफी स्ट्रांग है। हाथ में पानी आ गया यार। अरे मेरा एक बार भी नहीं आया, लगता है झूठ मूठ नहीं करना पड़ेगा। पहला चैलेंज यहीं पे समाप्त होता है। मुझे तो लग रहा है सच में जुकाम हो गया, क्योंकि वीडियो को हम लोग ज्यादा लंबा नहीं बनाएंगे क्योंकि फिर वीडियो लोग स्किप करके चले जाते हैं। अब लोग हम करते हैं दूसरा स्टाइल से। तो इसमें इन्होंने एक बार भी छीन नहीं करते, इसमें ये होते हैं लूजर लूजर लूजर। आई एम विनर, यू आर लूजर। तो दूसरा हम लोग कर लेते हैं हैंकी से। इस तरीके से हमने इसको मोड़ लिया है। तो मैं जीतूंगा। पहले करो तो तब ना पता चलेगा कौन जीता। लगता है ये भी बदल गया। बस हम एक पिक्चर चैलेंज करेंगे, वीडियो ज्यादा लगता है। अरे आजा भाई, ठीक आजा। अरे सच में मुझे जुकाम हो गया। ठीक तो नहीं है। मेरे को बस गुदगुदी हो रही है। एक बार और ट्राई करना। टाइम इज अप, टाइम अप, टाइम अप, टाइम अप। टाइम ऑफ। डाउन कर दो। तो जैसे कि आप लोगों ने देखा, ये भी चैलेंज जीत चुकी हूँ मैं। फिर से हो गया है लूजर लूजर लूजर। अब बढ़ो, वीडियो को पूरा देखना बढ़ो। अब हम लोग कर लेते हैं पेपर से। चौथा हम लोग कर रहे हैं इस पेपर से। देखो इनको फोल्ड करने भी नहीं आया है तो छीकेंगे क्या खान।
मैं भी झूठ मूठ का छींक देता हूँ 10 साल से। ये झूठ मूठ का थोड़ा सा करना है। कुछ भी नहीं हो रहा। मेरी नाक इतनी मजबूत है। कल के वीडियो में आप लोग देख लीजिएगा, मुझे पक्का जुकाम होने वाला है इस चैलेंज से। होता है यहीं पे अब टाइम अप। तो ये भी चैलेंज जीत चुकी हूँ मैं। आंखों में आंसू आ गए यार। मजा आ रहा है। तो ये भी चैलेंज जीत चुकी हूँ मैं, और ये हो चुकी हूँ। और अब सबसे लास्ट और सबसे भयंकर, हार्ड, सबसे हार्ड वाला मैं करूँगा। देखते हैं उसमें कौन जीतता है। वाला है रेड चिली पाउडर से अब हम खाते हैं, और चौथा हम लोग कर रहे हैं इस रेड चिली पाउडर से। पहले इनसे करवाते हैं, तब मैं करूँगी। OMG। इसको नोज के पास ले जाके और अंदर सांस लेनी है। देखो क्या होता है। मेरे को इससे भी कुछ नहीं हुआ। बॉस बॉस नकुड़ी लिया, नकुड़ी छोटी बबू है। तो गयो, ये तो गयो। मैं नहीं कर सकती, तू नहीं करो। और ट्राई करना। अच्छे से सांस लो। कुछ नहीं हो रहा मेरे को। आप लेकर आ दूं? हाथ में डाल के अंदर करने का विचार है इसका। बहुत शातिर लड़की है ये। तो इस चैलेंज का भी टाइम अप हो चुका है, और इसमें भी मैंने 1-2 बार किया, इन्होंने एक बार भी नहीं किया। अब मैं क्या करूं? मेरी नोज इतनी स्ट्रांग है, बिल्कुल मेरी तरह। छींक तो मेरे पास आ ही नहीं सकती। तो आज के लूजर होते हैं ये, और विनर होती हूँ मैं। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो मजा